अंसराज जी, आपसे जरूरी बात करना है हमें। कृपया करके समय है तो जरा सा टाइम निकाल कर फोन उठा लीजिए प्लीज। अंसराज जी, किसी का मौका का फायदा ना उठाइए, फोन रिसीव कीजिए मिस्टर अंसराज। हेलो मिस्टर अंसराज, प्लीज पिक अप द कॉल। फोन उठा लीजिए अंसराज, वरना आपका कॉल कट जाएगा।